हाय, मेरा नाम नवनीत है और मैं यहाँ लंदन से आया हूँ। सहारनपुर में मैं अपने रिश्तेदार के यहाँ पे मिलने आया था। तो यहाँ पे मुझे बहुत सालों से ऑलमोस्ट मोर देन 10 years आई वाज हैविंग अ बैक पेन। तो मेरे पास सर का कहीं से मुझे ऐड दिखा कि यहाँ पे फिज़ियोथेरेपी होती है। तो यहाँ पे मैंने इनको कांटेक्ट किया, अपॉइंटमेंट ली और जो फर्स्ट मेरा कंसल्टेशन था विद द ट्रीटमेंट ऑन द फर्स्ट डे वाज फैबुलस। और ये मेरा आज तीसरा दिन है और आई फील लाइक मोर देन 95% बेटर, क्योंकि पहले मुझे मेरे लेफ़्ट साइड में बहुत ज़्यादा नमनेस रहती थी, अभी जो है बहुत ज़्यादा ठीक है। थैंक्स टू डॉक्टर बुरहम एंड द होल फैकल्टी हियर। थैंक यू।